दोस्तों यहाँ पर इस लोकेशन बता दूं तो महेंद्र गुमार जलप्रपात है। जैसे आप चित्रकूट से यहाँ पर जस्ट आएंगे तो ये जलप्रपात आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी सुंदर लोकेशन यहाँ पर है। यहाँ पर आप यहाँ का एंजॉय कर सकते हैं और बाकी यहाँ का फुल मौज मस्ती ले सकते हैं यहाँ पर आके। बाकी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़ारा यहाँ पर है। और ये लोकेशन दोस्तों महेंद्र गुमार जलप्रपात बोलते हैं। जैसे आप चित्रकूट इलाका देखे होंगे, जस्ट सामने रास्ता से एक इधर दंतेवाड़ा गीदम बारसूल रोड आया हुआ है। जैसे मेन रोड के पास से या जस्ट सामने ये जलप्रपात। आप यहाँ पर आइए और एंजॉय कीजिएगा। और वीडियो को अच्छी लगी है तो एक लाइक कीजिएगा। और कुछ मन में डाउट है तो कमेंट में बता सकते हैं और सब्सक्राइब करें।